जहां आज सबसे पहले आपको हम उत्तर प्रदेश में माफिया पर छिड़ी योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव की राजनीति से खबरदार करेंगे। इसके बाद खबरदार करेंगे इस सवाल से कि क्या अधिकारियों को फोन करके चुनाव हराया या जितवाया जा सकता है। आपको हम बताएंगे कैसे आज संसद का सत्र खत्म हो गया और बिना चर्चा के प्रदूषण का मुद्दा भी हजम हो गया, और हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश में खड़े होते बड़े संकट से भी खबरदार करेंगे। क्या बांग्लादेश में हिंदू को निशाना बनाने की वजह वहां जल्द होने वाला चुनाव है? लेकिन सबसे पहले बात उत्तर प्रदेश की सियासत में, जहां अब माफिया को संरक्षण पर सियासत का नया युद्ध शुरू हुआ है। समाजवादी पार्टी की सरकार के समय हर जनपद में 1, 2, 4 माफिया इनके तैयार किए गए थे। इस सरकार की जो स्कीम है 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया और मजबूती से चल रही है। एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं। जो बुलडोजर से डराते थे, ये कब सीरत में क्यों डर गए? ये क्या कारण है कि इतने खुला सब कुछ जानकारी है, उसके बावजूद भी बुलडोजर नहीं चल रहा है? और माफिया के संबंध समाजवादी पार्टी से रहे। कोई घटना हो जाए बुलडोजर चल जाता है, बुलडोजर तैयार रहता है। इस बार पता लग रहा है कि मुख्यमंत्री जी का ये जो खिलौना बुलडोजर है, इसका ड्राइवर भाग गया है। 2027 की लड़ाई एक दूसरे पर माफिया संरक्षण का आरोप लगाते हुए छिड़ चुकी है। जहां पहले मुस्लिम वोट के तुष्टीकरण के कटघरे में मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद जैसे माफिया का नाम लेकर योगी आदित्यनाथ लगातार अखिलेश यादव को घेरते रहे। याद करिए, यही प्रदेश है 17 के पहले समाजवादी पार्टी की सरकार के समय हर जनपद में 1, 2, 4 माफिया इनके तैयार किए गए थे। वे माफिया थानों में, तहसीलों में जिले के संसाधनों पर कब्जा करके, गरीबों की जमीनों पर कब्जा करके, एक व्यापारी को तबाह करके पूरे जनपद में हाहाकार मचाता था। दंगाई खुलेआम गुंडागर्दी करते थे, आगजनी करते थे, बहन बेटी और व्यापारियों की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करते थे। लेकिन 2017 के बाद यही पुलिस आज उन सब दंगाइयों के लिए, उन माफियाओं के लिए जब काल बनकर के टूट पड़ी है, तो आज आप देखते होंगे कि दंगाई और माफिया गायब हो गए हैं। अब 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया नहीं, बल्कि उत्तर प्रदेश की पहचान अब हो रही है 1 डिस्ट्रिक्ट 1 मेडिकल कॉलेज से। अब अखिलेश यादव कोडीन कप सिरप की नशे के लिए अवैध तस्करी के आरोप में पकड़े गए अमित सिंह टाटा, आलोक सिंह और फरार मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल संग बाहुबली नेता धनंजय सिंह की तस्वीरों का जिक्र करके योगी सरकार को घेरने में जुटे हैं। जहां एक बार भी धनंजय सिंह का खुलकर नाम अखिलेश यादव नहीं लेते। मिर्जापुर में कालीन भाई, जौनपुर में कोडीन भाई। धनंजय सिंह का नाम लिए बिना अखिलेश यादव लगातार ये आरोप लगाते आए हैं कि कोडीन कप सिरप की नशे के लिए बिहार से लेकर बांग्लादेश तक तस्करी करने में गिरफ्तार हुए अमित सिंह टाटा, आलोक सिंह और फरार शुभम जायसवाल का संबंध बाहुबली नेता धनंजय सिंह से है, जिन पर क्षत्रिय होने की वजह से सत्ता हाथ नहीं डाल रही। आप पर टारगेट क्यों कर रहे हैं वो? अरे धनंजय से देखिए 2022 में इन्होंने मुझे टारगेट किया था, तो उनको कहा है कि कोई मीडिया का आज इतनी मीडिया क्यों हो, इशू क्यों बन गया स्टेट लेवल का, इसीलिए धनंजय सिंह का नाम लेने से एक इशू बन जाएगा और लेके थोड़ा सा एक एंटी ठाकुर वो अपने आप को दिखाना चाहते हैं। नकली पीडीए बना के एंटी ठाकुर दिख के वो अपना राजनीति करना चाहते थे। उन्होंने कहा है कि जो है अखिलेश यादव लगातार उस पर टारगेट कर रहे हैं विशेष जाति को। नहीं, किसको? नहीं, गलत बात। तो छत्री तो हम भी हैं, और हम नहीं छत्री हैं क्या? कौन तय करेगा छत्री हैं कि नहीं है? हम लोग किसी के खिलाफ नहीं, और सबसे ज्यादा मंत्री हम लोगों ने बनाए हो, कोई सफाई देनी नहीं है। यहां तक कि उत्तर प्रदेश में एसटीएफ के बर्खास्त सिपाही
आलोक सिंह के इस घर को लेकर भी जहां जांच करने एजेंसियां पहुंच चुकी हैं, सवाल अखिलेश यादव उठाते आए कि क्या अब योगी सरकार का बुलडोजर चलना रुक गया है। अगर आपको खांसी हो अगर खांसी हो इस मौसम में, क्योंकि खांसी बहुत होती है, तो आप कफ सिरप मत लेना। कौन सा वाला जो बनारस से बिक रहा है, और कफ सिरप में इसने न जाने कितनों की जान ली है। वैसे तो बुलडोजर तैयार रहता है, अगर कोई गलती कर दे, कोई घटना हो जाए तो बीजेपी का बुलडोजर तैयार रहता है। इधर जाने कितनों की जान चली गई, जाने कितने लोगों पे आरोप लग रहे हैं, बुलडोजर का पता ही नहीं बुलडोजर है कहाँ। इस तरह अखिलेश यादव की सियासी रणनीति ये रही कि जहां माफिया के खिलाफ आक्रामक एक्शन, माफिया के खिलाफ बुलडोजर से प्रहार का, माफिया का समाजवादी पार्टी से रिश्ते का हथियार मुख्यमंत्री अपनाते रहे, उसी को आधार बनाकर अब वार किया जाए। इसलिए अखिलेश यादव ने कोडीन कफ सिरप की नशे के लिए तस्करी के मामले में गिरफ्तारी के बावजूद बुलडोजर नहीं चलाने, जाति विशेष से जुड़ा होने की वजह से बचाने और केवल पीडीए के लोगों पर सरकार के आक्रामक होने का आरोप लगाया। जिनके ऊपर बुलडोजर चला है 24 में 22 लोग पीडीए हैं, और कोडीन सिरप में, कफ सिरप में जिन एसटीएफ को जिम्मेदारी मिली है ढूंढने की, वो सब एसटीएफ के लोग मिले हुए लोग हैं। कोई घटना हो जाए बुलडोजर चल जाता है, बुलडोजर तैयार रहता है। इस बार पता लग रहा है कि मुख्यमंत्री जी का ये जो खिलौना बुलडोजर है, इसका ड्राइवर भाग गया है, चाबी खो गई है लगता है इसकी, चलने के लिए ईंधन नहीं है उसमें, कि आखिरकार है कहां वो बुलडोजर। नशे के लिए इस्तेमाल करने के मकसद से कोडीन सिरप कांड का पूरा सिंडिकेट सैकड़ों करोड़ का बताया जाता है, जिस पर छिड़ी राजनीति में अब एक तरफ योगी आदित्यनाथ कोडीन कांड की फाइल खोलने में जुटे हैं, इस दावे के साथ कि पकड़े गए लोगों का संबंध समाजवादी पार्टी से है। वहीं दूसरी तरफ अखिलेश यादव हैं, जो कहते हैं कि खुद फंसने पर दूसरे के ऊपर इल्जाम की राजनीति न खेली जाए। जो सपा प्रमुख के द्वारा कहा जा रहा है, ये वही स्थिति है कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। यानी फोटो इनकी है उन माफियाओं के साथ, तो स्वाभाविक रूप से अवैध लेन देन में भी संलिप्तता कहीं ना कहीं सामने आएगी। दूध का दूध और पानी का पानी सबके सामने आएगा। चेहरे पर धूल की बात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कही तो शायराना वार अखिलेश यादव ने भी किया, ये लिखते हुए कि जब खुद फंस जाओ तो दूसरे पर इल्जाम लगाओ, ये खेल हुआ पुराना, हुक्मरान कोई नई बात बताओ। असल में शुक्रवार को जब विधानसभा का शीतकालीन सत्र लखनऊ में शुरू होता है तो कोडीन कांड की ही गूंज सुनाई पड़ती है। अखिलेश यादव के विधायक मुकेश वर्मा जहर का कारोबार बंद करो का पोस्टर पहनकर सदन पहुंचते हैं। करोड़ों रुपए सुनने में तो ये बात आई है कि 10,000 करोड़ रुपए का कारोबार किया गया है, और उसमें भाजपा के बड़े लोग शामिल हैं। सरकार कह रही है हमने एफआईआर कराई है, 100 से ज्यादा एफआईआर है, 32 से ज्यादा लोग गिरफ्तार हो रहे हैं। ढोंग है, ये केवल ढोंग है। गरीबों के साथ इनके घर बुलडोजर कब चलेगा। समाजवादी पार्टी के दूसरे विधायक ब्रिजेश यादव ये पोस्टर पहनकर आए कि कोडीन कांड में खुलासा करो। कोडीन भैया, अगर सच में कोई कोडीन भैया है, मैं तो नाम भी नहीं जानता, मुझे तो बार बार चल रहा है, पहले कालीन भैया, अब कोडीन भैया, पकड़ो कोडीन भैया को। सरकार कह रही है हमने 100 से ज्यादा एफआईआर कर रही, 30 से ज्यादा लोग गिरफ्तार कर लिए गए, कार्रवाई हो तो रही है। देखिए, सरकार सिर्फ झूठ बोल के लोगों को गुमराह करने का काम करती है। वाराणसी से ही समाजवादी पार्टी के नेता आशुतोष वर्मा भी साइकिल पर पोस्टर लगाकर पहुंचे। वाराणसी से एमएलसी आशुतोष सिन्हा है, ये साइकिल से पहुंचे हैं और सामने इनका ये कप सिरप का ये पूरा ये कटआउट लेकर के गए, लिखा है जादुई कप सिरप, पीने वाला मर जाता है, बेचने वाला दौलतमंद हो जाता है, सत्ता का संरक्षण पाता है, फिर विदेश निकल जाता है। छोटे छोटी घटनाओं में बुलडोजर चलाने का काम सरकार कर रही है, और क्यों नहीं बुलडोजर चल रहा है ऐसे लोगों पर। विधानसभा के सत्र में आगे और हंगामा इस मुद्दे पर है, जहां धनंजय सिंह का नाम लिए बिना बस आरोपियों के साथ उनकी तस्वीरों का आधार बनाकर समाजवादी पार्टी ये सवाल सत्ता से पूछती आ रही है कि कोडीन कांड का असली संरक्षक कौन है।
कोडीन सिरप और कफ सिरप को लेकर के केवल यूपी के आम लोग चिंतित नहीं हैं, गरीब के साथ साथ पूरे देश में इस बात की चिंता है कि सबसे महत्वपूर्ण जगह से ये इतना बड़ा घोटाला चल रहा था, प्रधान सांसद जी के क्षेत्र से शुरू होकर के न केवल यूपी, देश भर में और दूसरे देशों में भी कोडीन सिरप, कफ सिरप को भेजा जा रहा था। और उसके पीछे शुरुआती दौर में ये बात निकल कर के आई, कुछ 100 करोड़ का घोटाला है ये, लेकिन बढ़ते बढ़ते ये निकल कर के आ रहा है कि हजारों करोड़ का घोटाला है। अब तक सिर्फ तस्वीरों के नाम पर ही बीजेपी को घेरते आ रहे अखिलेश यादव को पहले मुख्यमंत्री ने सुबह एक ट्रेलर दिया। यह हर व्यक्ति जानता है कि हर माफिया के संबंध समाजवादी पार्टी से रहे हैं। प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी। चूंकि एसआईटी, एक राज्य स्तर की एसआईटी इस पूरे मामले की निगरानी कर रही है, फोटो इनकी है उन माफियाओं के साथ, तो स्वाभाविक रूप से अवैध लेन देन में भी संलिप्तता कहीं ना कहीं सामने आएगी। दूध का दूध और पानी का पानी सबके सामने आएगा। इसके बाद कफ सिरप कांड में शामिल मुख्य फर्म शैली ट्रेडर्स के तार समाजवादी पार्टी के कुछ नेताओं से जुड़े होने के आरोप सामने आए। जांच में कहा गया कि मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के पिता की फर्म में एक एसपी नेता का मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। शैली ट्रेडर्स के ड्रग लाइसेंस और जीएसटी दस्तावेज में समाजवादी पार्टी के नेता के भाई का मोबाइल नंबर दर्ज होने का आरोप लगा। जानकारी में यह दावा हुआ कि ये नंबर एसपी की लोहिया वाहिनी के राष्ट्रीय सचिव के भाई का है। आरोप है कि लोहिया वाहिनी के रवि यादव का भाई मिलिंद यादव शैली ट्रेडर्स के जरिए कोडीन कफ सिरप की तस्करी में शामिल था। मिलिंद यादव को समाजवादी पार्टी का सक्रिय कार्यकर्ता बताया जा रहा है। इसी तरह जिस आरोपी बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह के साथ धनंजय सिंह की तस्वीर पहले सामने आने पर सवाल उठाए जाते रहे, उसी आलोक सिंह के साथ अब अखिलेश यादव की भी तस्वीर सामने रखकर पूछा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अब क्या जवाब देंगे। ये एक आलोक सिपाही है और एक ये डब्बू यादव है और ये श्री अखिलेश यादव है। बाकी सारे चेहरे आप पहचानते हैं। तो आलोक सिपाही बना सपाही, ये तो स्पष्ट चित्र दिखाई दे रहा है। तो समाजवादी पार्टी को इस पर जवाब देना चाहिए। समाजवादी पार्टी स्वयं सभी प्रकार के माफियाओं के संग खड़ी रहती है। गोरखपुर का नाम सुनकर के माफिया से लोग इतने भयभीत रहते थे, लोग दूरी दिखाने का प्रयास करते थे। और ये माफिया को पालने वाले कौन लोग थे, आपने आज देखा होगा, पूरे टेलीविजन में चल रहा है। ये जो आरोप प्रत्यारोप करते हैं ना, आज उनके फोटो भी आ गए हैं माफियाओं के साथ में, दिखाई दे रहे हैं, माफिया से गिफ्ट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये वे लोग हैं जिन्होंने पूरे प्रदेश की पहचान में बदनुमा दाग लगाया था, हर जिले में माफियाओं को पाला था। ये लोग 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया देते थे, हमने 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट दिया, 1 डिस्ट्रिक्ट 1 मेडिकल कॉलेज दिया। इससे पहले अखिलेश यादव ने यह लिखकर निशाना साधा कि एक फुल 2 हाफ हैं, यूं तो आपस में खिलाफ हैं, कोडीन के मारे ये सारे आज डर के मारे साथ हैं। कोडीन सिरप कांड में तस्वीरों का ये मकड़जाल अब माफिया संरक्षण के आरोपों को लेकर आगे भी चलता रहेगा। विधानसभा के भीतर गूंज आगे भी उठनी तय है। इनके अवैध रूप से तस्करी के साथ साथ इससे जुड़े हुए अन्य जो महत्वपूर्ण पहलू होंगे, किन किन लोगों के पास ये धन गया है, ये बातें भी सबके सामने आएंगी और इस बारे में पूरी रिपोर्ट आने के बाद ही इसके बारे में कुछ कहा जा सकता है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक विवाद कथावाचक को पुलिस की तरफ से गार्ड ऑफ ऑनर दिए जाने पर भी छिड़ा है। सवाल पूछा जा रहा है कि धर्म बड़ा या संविधान।
क्योंकि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव और सांसद चंद्रशेखर आजाद ने बहराइच पुलिस के एसपी की सोच पर सवाल उठाया है, जिन्होंने पिछले महीने कथावाचक को गार्ड ऑफ ऑनर दिलवाया। डीजीपी ने इस पर सफाई मांगी तो बहराइच पुलिस ने पुलिस वालों के लिए योग ध्यान के सेशन की बात कह दी। लेकिन क्या सच यही है? कथावाचकों पर उठते सवालों की कथा भी कथावाचक पुंडरीक गोस्वामी ने जहां कही, वहां भी आखिरकार सवाल उठ ही गया। रेड कारपेट पर उतरते यह भागवत कथावाचक पुंडरीक गोस्वामी और उनकी अगवानी कर रहे हैं बहराइच के पुलिस कप्तान राम नयन सिंह। गोस्वामी जी का सम्मान एसपी साहब खुद तो कर ही रहे थे, साथ में पूरी पुलिस पलटन को परेड में लगा दिया। वीडियो में नए रंग रूट अलग से वर्जिश करते नजर आते हैं। कहते नवंबर महीने की ये तस्वीर है जिस पर आज यूपी की राजनीति में धर्म बनाम संविधान के सवाल खड़े हुए। यूपी के नगीना से लोकसभा सांसद चंद्रशेखर आजाद ने पिछले महीने का वीडियो पोस्ट करते हुए सवाल उठाया कि आखिर पुंडरीक गोस्वामी किस संवैधानिक पद पर आसीन व्यक्ति हैं कि उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर बहराइच में पुलिस कप्तान ने दिला दिया। ये संत जो है मार्गदर्शक और इनकी बड़ी भूमिका रही है। ये ऋषि मुनि, ये इनको आप वैज्ञानिक भी कह सकते हैं। और आज भी समाज में इनकी मान्यता है, किसी के कहने से या न कहने से इनकी मान्यता समाप्त नहीं होने जा रही है। अब जैसे मैं ही कथा करा रहा हूं, जितना हो सकता है उतना सम्मान दिया जाएगा। तो ये विवाद का विषय नहीं, पर विवाद नहीं करना। लेकिन सवाल सम्मान नहीं आधिकारिक गार्ड ऑफ ऑनर का है, क्योंकि हमारे देश में गार्ड ऑफ ऑनर का प्रोटोकॉल रक्षा मंत्रालय, गृह मंत्रालय, पुलिस ड्रिल मैनुअल के तहत दिया जाता है। इसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, कैबिनेट मंत्री, मुख्यमंत्री से लेकर सेना और पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों तक को मिलता है। इसमें राष्ट्रपति को 150 जवानों और उपराष्ट्रपति पीएम को 100 जवानों के साथ गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। लेकिन कथावाचक पुंडरीक गोस्वामी के सम्मान में बहराइच की पुलिस लाइन के मैदान के अंदर बड़ी तादाद में पुलिसकर्मी मौजूद नजर आ रहे हैं और इसे लेकर अखिलेश यादव ने भी प्रदेश में बढ़ते अपराध का आरोप लगाया, पुलिस महकमे को उनके काम में नाकाम बताया, पुलिस बल और जगह के बेजा इस्तेमाल का सवाल उठाया। कोई उचित नहीं है। वहाँ के पुलिस अधीक्षक जो है बहुत ही उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है, बहुत अच्छे अफसर हैं और पूरा विवरण तो गृह विभाग के अफसर ही दे पाएंगे। समाजवादी पार्टी के ट्रैक रिकॉर्ड में गुंडे, बदमाश, माफिया, लुच्चे, लफंगे, आतंक, दंगे, टूटा इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कों पर पूरा जंगल राज, अंधेरा। समाजवादी पार्टी झूठ बोलने पर मजबूर इसलिए है कि सच्चाई अगर बताएगी तो चुनाव में ही नहीं जाएगी, चुनाव में जाने लायक ही नहीं है। 4 बार सरकार बनाने का अवसर प्रदेश की जनता ने दिया, प्रदेश को दंगों की आग में झोंकने का काम सपा किया। हालांकि नवंबर महीने के इस कार्यक्रम का वीडियो वायरल होने के बाद यूपी पुलिस डीजीपी की तरफ से बहराइच के पुलिस अधीक्षक से पूछा गया कि पुलिस परेड ग्राउंड का अनधिकृत उपयोग क्यों हुआ, परेड ग्राउंड में प्रशिक्षण, अनुशासन और आधिकारिक समारोह के अलग कार्यक्रम क्यों हुए, विवादित कार्यक्रम में निर्धारित मानकों का उल्लंघन क्यों हुआ। जवाब में बहराइच पुलिस ने सोशल मीडिया पर जो जवाब दाखिल किया उसमें लिखा गया कि पुलिस ट्रेनिंग में श्रम अवसाद के कारण 28 जवान नौकरी छोड़ चुके थे, उनका अवसाद मिटाने और मनोबल बढ़ाने के लिए योग ध्यान काउंसलिंग का तरीका अपनाया गया। पुंडरीक गोस्वामी का भाषण प्रेरणादायी साबित हुआ। दरअसल दर्शन शास्त्र के छात्र और 1998 बैच के पीपीएस राम नयन सिंह को पुंडरीक गोस्वामी का शिष्य भी बताया जाता है। ये 2016 में आईपीएस बने, पिछले साल ही बहराइच एसपी के तौर पर तैनात हुए। खबरदार करता सवाल है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में क्या कथावाचकों से योग ध्यान काउंसलिंग कराने की छूट सबको मिली है या फिर बहराइच के कप्तान किसी स्पेशल कैटेगरी में आते हैं? क्या ये एसपी आरएन सिंह दूसरे धर्म के गुरुओं को लाकर भी यूं ही पुलिस वालों को काउंसलिंग करवाएंगे? इसलिए ये जरूरी है कि यूपी के डीजीपी ध्यान दें, आखिर किस अधिकार से बहराइच के एसपी पुलिस वालों में शुचिता और कर्तव्य का पाठ कथावाचकों से पढ़वा रहे हैं? किस आधार पर कथावाचक को गार्ड ऑफ ऑनर दे रहे हैं? अगर ये नियम तोड़ रहे हैं तो कार्रवाई होगी या फिर केवल खाना पूर्ति? हिजाब मामले में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ पटना में प्रदर्शन है। नीतीश कुमार ने जिस तरह से एक महिला शिक्षिका का हिजाब खींचा, प्रदर्शनकारी उससे काफी नाराज दिखे।
वहीं जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती ने नीतीश कुमार के खिलाफ FIR दर्ज करने की पुलिस से शिकायत की। नीतीश कुमार ने उसने एक मुसलमान लड़की को हिजाब उतारा, लेकिन उसको अभी तक माफी नहीं मांगी है। हाँ, इसलिए हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उस बहन के लिए हम आज। आपकी लीडर FIR भी दर्ज करना चाहती हैं, तो आपकी मांग क्या है? नीतीश कुमार माफी मांग माफी क्या, उसको फांसी होना चाहिए, क्योंकि उसने एक मुसलमान लड़की को हिजाब उतारा है। ये इस्लाम में हमारी शान है, हिजाब है, ये हमारी ये पहचान है, ये हिजाब। तो उसने बहुत बड़ी गलती की है। हम इसके खिलाफ आज प्रोटेस्ट कर रही है, क्योंकि उसने ये शेम हरकत की है। उसने एक मुसलमान एक तरफ से उसने इसके हाथ में एक डिग्री थामी और दूसरी तरफ ने उसको ये हिजाब उतारा है। अगर एक चीफ मिनिस्टर कानून को अपने हाथ में लेके ऐसे कानून तोड़ता है, तो साधारण जो नागरिक है वो देख के, अगर जो कम्युनल होगा, हमने खुद देखा जब नीतीश साहब ने किया, कितने वीडियोस तब से आ रहे हैं, पीपल आर पुलिंग ऑफ द हिजाब्स ऑफ मुस्लिम वुमेन। So this is not done. Just because you're the chief minister does not give you the right कि आप हमारे हिजाब या नकाब को छुएं। क्या सत्ताधारी चाहें तो कांटे के मुकाबले वाले चुनाव में किसी सीट पर केवल एक फोन घुमाकर नतीजे अपने हक में करा सकते हैं? सवाल उठा है केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी के बयान से, जिसे बाद में वो एडिटेड वीडियो कहने लगे। एक सीट गलती से हार गलन, अगर हमारा वो कहलन हल जैसे 2020 में कहलन हल कि हम हार रही है कोई उपाय, उस समय 2700 वोट से हारे थलन, हम प्रयास के लिए जीत गलन। इस साल वो मात्र 1600 वोट से हार रहा। दुर्भाग्य हमारे है, उनका का दिमाग हो गई, हमरा से बात न कैलन और सीधे मैदान छोड़ के भाग गए। जौन साथी जो 2020 में जो कलेक्टर अभिषेक सिंह जी अभी त्रिपुरा में है, वो टेलीफोन करे थलन कि सर हम तोरा 2700 वोट से पीछे है, लता जिता दिलिए हल, अभी तो 16 वोट से पीछे है, जितावे में कौन दिक्कत है? हम माथा ठोकली कि हमारा पास अगर जानकारी हुआ था तब ना, वो तो चल गया घर है। अगर जिस तरह का धक्का किया जाता है चुनावों के अंदर, अगर हमने मशीनरी का दुरुपयोग किया होता, एक बार डीसी को या एसडीएम को फोन करने की जरूरत थी, तो ये 319 सीटें जो विपक्ष जीता, ये सारी की सारी एक एक सीट हमारे पक्ष में वोट पड़ सकते थे अगर हम धक्काशाही करते तो। पर हमने धक्काशाही नहीं की, हमने कहा फ्री, हम भी देखना चाहते थे कि जनता का क्या वो है। जैसे मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं, ब्लॉक समितियों में जैसे फतेहगढ़ साहब में, लखनपुर वार्ड जो है, जोन जो है, ये कांग्रेस जीती है 3 वोट से। जालंधर में गिल, ये कांग्रेस जीती है 3 वोट से। लुधियाना में बाजरा, ये कांग्रेस जीती है 3 वोट से। गुरदासपुर में छग्गुवाल, ये कांग्रेस जीती है 4 वोट से। होशियारपुर में ये घोरेवाहा, ये कांग्रेस जीती है 4 वोट से। और अगर ये 1 वोट से, 2 वोट से, 3 वोट से, 4 वोट से, अभी मान साहब और भी उदाहरण देंगे, ये जीते हैं, तो क्या ये आरोप लगाया जा सकता है कि चुनाव में जरा सा इससे ज्यादा फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो सकता है? वहां के एसडीएम को एक फोन करने की जरूरत थी। 1 वोट, 4 वोट, 5 वोट वाली सीट को अपनी तरफ करना मौजूदा सरकार को, रूलिंग पार्टी को कोई मुश्किल नहीं। बांग्लादेश में अगले साल चुनाव होने हैं। ये चुनाव इसलिए भी अहम है क्योंकि ये शेख हसीना की सत्ता से विदाई के बाद होने वाला पहला चुनाव होगा। लेकिन मतदान से पहले ही देश में धार्मिक आधार पर हिंसा की आशंका गहराने लगी है। धार्मिक अल्पसंख्यक समुदायों और मानवाधिकार संगठनों का कहना है कि चुनावी माहौल में सांप्रदायिक तनाव बढ़ सकता है। इसका उदाहरण सरेआम एक हिंदू को पेड़ से बांधकर जलाने के रूप में मिल चुका है। बांग्लादेश से आ रही ये तस्वीरें क्या वहां रह रहे हिंदुओं पर सबसे बड़े खतरे का ऐलान है? ढाका की सड़कों पर हो रहा भारत विरोध क्या वहां रहने वाले हिंदुओं को निशाना बनाने का बहाना है? बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ आईएसआई का खतरनाक एजेंडा क्या है? बांग्लादेश में रहने वाले करोड़ों हिंदू फिर से खतरे में हैं। पड़ोसी देश बांग्लादेश में एक बार फिर कट्टरपंथी हावी हैं और मोहम्मद यूनुस की अंतरिम सरकार ने मानो सरेंडर कर दिया है।
इस वजह से बांग्लादेश में 1 करोड़ से ज्यादा रहने वाले हिंदू खतरे में पड़ गए। गुरुवार रात बांग्लादेश के भालुका में एक हिंदू नौजवान को जिंदा जला दिया गया। बांग्लादेश में धर्म का अपमान करने के आरोप में भीड़ ने एक हिंदू नौजवान को पहले पीट कर लहूलुहान किया और फिर उसके नग्न शव को पेड़ से बांधकर आग लगा दी। सोशल मीडिया पर इस खौफनाक वारदात का जो वीडियो वायरल है, उसमें लोग अल्लाहू अकबर के नारे लगाते हुए सुने जा सकते हैं। बांग्लादेश में नफरत का शिकार बनने वाले इन हिंदू का नाम दीपू चंद्र दास है, जो एक स्थानीय कपड़ा कारखाने में काम करते थे। वो इसी इलाके में एक कमरा लेकर किराए पर रहते थे, लेकिन गुरुवार रात करीब 9 बजे कुछ उत्तेजित लोगों ने पैगंबर का अपमान करने के आरोप में पकड़ लिया, पिटाई की और फिर उनके शव को आग लगा दी। ये उन्हीं दीपू चंद्र दास का आखिरी वीडियो है, जिसमें कट्टरपंथी भीड़ ने चारों तरफ से घेरा हुआ है। बांग्लादेश में इतनी बड़ी वारदात को एक हाईवे पर अंजाम दिया गया। एक हिंदू नागरिक को जिंदा जलाने वाले आराम से घूमते फिरते देखे गए, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। इसके बाद दीपू चंद्र दास के शव को उठाकर ले जाया गया, लेकिन इस मामले में पुलिस कोई कार्रवाई करती नहीं दिखी। बांग्लादेश में हिंदू फिर से अपनी जान को लेकर फिक्रमंद है। मारे गए दीपू चंद्र दास के परिजन खौफ में हैं। बांग्लादेश के जो हालात हैं, उसे देखते हुए वहां रहने वाले हिंदुओं को इंसाफ मिलना करीब करीब नामुमकिन है, क्योंकि बांग्लादेश में भारत विरोध राजनीति में कामयाबी का सबसे बड़ा कारगर फॉर्मूला बन गया है, जिसे हर कोई आजमाने में लगा है। इस बीच बांग्लादेश की अंतरिम सरकार ने दीपू दास की लिंचिंग की कड़ी निंदा करते हुए औपचारिकता निभाते हुए कहा कि नए बांग्लादेश में सांप्रदायिक या भीड़ की हिंसा के लिए कोई जगह नहीं। इस क्रूर हत्या में शामिल किसी भी व्यक्ति को बख्शा नहीं जाएगा। मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में नया बांग्लादेश हिंदुओं के लिए पाकिस्तान के बाद दूसरा नर्क बन चुका है, जहां उसे दूसरी क्लास का नागरिक बनाकर सताया जा रहा है। बांग्लादेश में एक हिंदू को सरेआम जलाकर मार डालने की जघन्य वारदात बताती है कि बांग्लादेश में कुछ भी हो तो कट्टरपंथी सबसे पहले हिंदुओं के खिलाफ हिंसा करते हैं। पिछले साल बांग्लादेश में शेख हसीना के तख्ता पलट के दौरान भी हिंदुओं और मंदिरों को निशाना बनाया गया था। इस घटना ने बांग्लादेश में कानून व्यवस्था और अल्पसंख्यकों की सुरक्षा को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े कर दिए। एक बार फिर बता दिया है कि बांग्लादेश पाकिस्तान की आईएसआई के हाथों में खेल रहा है, जो धार्मिक भावनाएं भड़काकर बांग्लादेश में रहने वाले हिंदुओं को खत्म करना चाहती है। भारत सरकार की तरफ से संसद में दिए गए आंकड़े स्थिति की गंभीरता बयां करते हैं। केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंह के अनुसार अगस्त 2024 से अब तक 23 हिंदुओं की मौत हो चुकी है। हिंदू मंदिरों पर 152 हमलों की रिपोर्ट सामने आई है। केवल 26 नवंबर 2024 से 25 जनवरी 2025 के बीच 76 हमले दर्ज किए गए। इन हमलों में तोड़फोड़, आगजनी और जानलेवा हिंसा शामिल है। बांग्लादेश में हिंदू समुदाय पर बढ़ते हमलों ने स्थिति को और चिंताजनक बना दिया है। मंदिरों पर हमले, जानमाल का नुकसान और डर का माहौल लगातार गहराता जा रहा है। बांग्लादेश में इस वक्त भी विरोध प्रदर्शन हो रहा है। सड़कों पर नारेबाजी हो रही है। हालात अब भी वहां गर्म है। छात्र नेता उस्मान हादी का शव अब से कुछ देर पहले ढाका पहुंचा है। सिंगापुर में 6 दिन के इलाज के बाद उस्मान हादी की मौत हो गई थी। उस्मान हादी को 12 दिसंबर को अज्ञात हमलावरों ने गोली मारी थी। बांग्लादेश में जब भी हिंसा होती है तो हिंदुओं पर हमले शुरू हो जाते हैं। कभी मंदिरों को तोड़ा जाता है तो कभी उनकी जान तक ले ली जाती है। लेकिन बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के प्रमुख इसकी आलोचना करके मामले को रफा दफा कर देते हैं। भारत जब इस मामले को उठाता है तो ये तक कह देते हैं कि हिंदुओं पर हमलों की बात को जरूरत से ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि भारत विरोध के नाम पर मोहम्मद यूनुस बांग्लादेश में पाकिस्तान और उसकी खुफिया एजेंसी आईएसआई को क्यों पैर पसारने का मौका दे रहे हैं? बांग्लादेश में एक बार फिर विरोध प्रदर्शन और हिंसा का दौर शुरू है। सवाल है कि क्या मोहम्मद यूनुस की तरफ से चुनाव टालने का खेल चल रहा है? इंकलाब मंच के छात्र नेता शरीफ उस्मान हादी की हत्या के बाद राजधानी ढाका समेत कई इलाकों में हजारों छात्र सड़कों पर हैं। इससे पूरे बांग्लादेश में फिर से तनाव। गुरुवार रात बांग्लादेश जल उठा। शेख हसीना के तख्ता पलट के बाद एक बार फिर हिंसा, तोड़फोड़, आगजनी के साथ भारतीय सहायक उच्चायुक्त को भी निशाना बनाया गया। शहर शहर भारत विरोधी नारे लगे।
शेख हसीना की पार्टी आवामी लीग के सदस्यों को मौत के घाट उतारने का खुलेआम ऐलान किया गया। यह हिंसा और आगजनी तब भड़की जब सिंगापुर से खबर आई कि घायल उस्मान हादी की मौत हो गई। 12 अक्टूबर का ये सीसीटीवी फुटेज देखिए। इसमें एक बैटरी रिक्शा पर सवार शख्स का पीछा कर रहे बाइक सवार करीब आते हैं, फिर गोली चलाते हैं और अगले सीसीटीवी कैमरे में बाइक सवार फरार होते नजर आते हैं। रिक्शे पर उस्मान हादी सवार था, जो इस्लामी मंच का प्रवक्ता था और 12 फरवरी को हो रहे संसदीय चुनाव में ढाका से निर्दलीय उम्मीदवार था। उस्मान ने कुछ ही घंटे पहले ऐसा नक्शा पोस्ट किया था जिसमें भारत के पूर्वोत्तर राज्यों को बांग्लादेश का हिस्सा बताया गया था। हमलावर की गोली दाहिनी कनपट्टी से होकर सिर के बाएं हिस्से से निकल गई। उसका इलाज पहले ढाका में हुआ, फिर सिंगापुर भेजा गया। कल रात हादी ने दम तोड़ दिया। उसके बाद बांग्लादेश में बवाल मच जाता है। प्रदर्शनकारियों ने बांग्लादेश के सबसे बड़े अखबार प्रोथोमालो के दफ्तर में पहले तोड़फोड़ की, फिर उसे आग के हवाले कर दिया। पूरा दफ्तर जलकर राख हो गया। प्रदर्शनकारी छात्रों ने आरोप लगाया कि यह अखबार भारत का पक्ष लेता है, जबकि सच्चाई यही है कि ये मोहम्मद यूनुस समर्थक है। प्रदर्शनकारियों के गुस्से का शिकार डेली स्टार नाम के अखबार का दफ्तर भी हुआ। यहाँ प्रदर्शनकारियों ने पहले तोड़फोड़ की, उसे फूंक दिया। जब यहाँ आग लगाई गई तब 30 से ज्यादा पत्रकार अंदर थे। उन्होंने जान बचाने की गुहार लगाई। तब स्काई लैडर लगाकर सेना की मदद से उन्हें बचाया गया। अब सवाल ये कि उस्मान हादी की हत्या के बाद गुस्सा भारत के खिलाफ क्यों फूटा? दरअसल बांग्लादेश की यूनुस सरकार ने हादी पर हमला होते ही भारत के उच्चायुक्त को तलब किया। उनसे कहा कि हमलावर भारत में दाखिल हो गए हैं और उन्हें सौंपा जाए। भारत ने यूनुस सरकार के दावे को खारिज कर साफ कर दिया कि भारत की जमीन का इस्तेमाल मित्र जैसे बांग्लादेश के खिलाफ नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन शेख हसीना के भारत में शरण लेने के बाद से ही कट्टरपंथी छात्रों और यूनुस सरकार को हादी पर हमले के बाद मौका मिल गया। पहले तो ढाका में भारतीय उच्चायुक्त का घेराव किया गया, उसमें घुसने की धमकी दी गई और फिर हादी की मौत के बाद हिंसा को मानो खुली छूट दे दी गई। हिंसा बेकाबू होती देख मोहम्मद यूनुस लोगों से शांति और धैर्य की अपील करने सामने आए। बांग्लादेश की तरफ से छात्र नेता के हत्यारे के भारत भागने की बात फैलाई जा रही है, जबकि बांग्लादेश में सरेआम हिंदू को पीट पीट कर मार डालने और फिर उसे जला डालने को लेकर पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी है। अब ये तस्वीरें देखिए। दीपू चंद्र की लाश पेड़ से लटकी है, लेकिन ये कट्टरपंथी उसकी लाश को भी पीटते हैं। इन्हें किस हद तक इससे नफरत थी कि इन्होंने उस लाश को भी नहीं छोड़ा, उसकी लाश को पीटा जाता रहा और अल्लाहू अकबर की नारेबाजी होती रही। पुलिस इन कट्टरपंथियों से शव ले जाने की गुजारिश कर रही है, उन्हें मना कर रही है, कह रही कि भीड़ उन्हें रास्ता दे, लाश ले जाने दे। इसके लिए मौलाना बुलाए गए ताकि जान लेने पर उतारू कट्टरपंथियों की ये भीड़ कम से कम उस हिंदू युवक के शव को ले जाने दे। लेकिन कट्टरपंथी कहां मान रहे थे, वो पुलिस को रास्ता ही नहीं दे रहे थे। ऐसा लग रहा था कि मोहम्मद यूनुस का पुलिस प्रशासन इन नफरतियों के सामने बेबस है। कहां तो पुलिस को इनको गिरफ्तार करना था और कहां प्रशासनिक अधिकारी इन जिहादियों को ये भी बता रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, बस हमको शव ले जाने दो। लेकिन इसके बाद भी कट्टरपंथी नहीं माने और उन्होंने दीपू चंद्र के शव को आग लगा दी। शव पेड़ पर ही लटका कर रखा, केरोसिन छिड़क दिया, शव को आग के हवाले कर दिया। 2 घंटे तक ये खतरनाक तमाशा चलता रहा। दीपू चंद की मौत का मानो यहाँ जश्न मनाया जाता रहा और पुलिस प्रशासन तमाशा देखता रहा। बांग्लादेश में एक हिंदू की जिंदगी क्या है, हिंदू कितने मजबूर हैं, ये कट्टरपंथी मिलकर वीडियो बना रहे थे ताकि वो अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर सकें, दुनिया को दिखा सकें कि कैसे उनके अंदर हिंदुओं के खिलाफ नफरत पलती है। और इसके बाद उन्होंने पुलिस को दीपचंद की लाश ले जाने दी। पुलिस ने तो पहले ही कह दिया था कि किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, तो फिर उम्मीद क्या की जा सकती है। पिता का भी रो रो कर बुरा हाल है। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा कि कल तक तो बेटा ठीक ठाक अपनी फैक्ट्री गया था, लेकिन जिंदा वापस नहीं लौटा। तो यह है हकीकत। बांग्लादेश में उस्मान हादी की मौत के बहाने इस्लामी कट्टरपंथी हिंदुओं पर हमले कर रहे हैं। मोहम्मद यूनुस की सरकार उन्हें खुली छूट दे रही है ताकि भारत विरोध के बहाने चुनाव टलवाने का माहौल बनाया जा सके। बांग्लादेश में कट्टरपंथी भारत के खिलाफ नारेबाजी और तोड़फोड़ करते हैं, तो मोहम्मद यूनुस भारत को धमकाने, चीन पाकिस्तान को शह देने से नहीं चूकते। सबसे ज्यादा धमकी सिलीगुड़ी कॉरिडोर को लेकर दी जाती है, जिसे देखते हुए सेना ने इसकी सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता करने के लिए 3 नए सैन्य ठिकाने बनाए हैं। ये नए सैन्य ठिकाने बामुनी, किशनगंज और चोपड़ा में हैं। ये सभी जगह
बांग्लादेश सीमा के करीब और सामरिक रूप से बेहद महत्वपूर्ण सिलीगुड़ी कॉरिडोर के पास में है, जो बाकी देश को पूर्वोत्तर से जोड़ने वाला सकरा भूभाग है, जिसके नजदीक बांग्लादेश लाल मोनेरहाट एयरबेस को फिर से शुरू करने जा रहा है। ब्रिटिश काल में बना यह एयरबेस लंबे समय से वीरान पड़ा था, लेकिन अब इसे दोबारा से शुरू करने की खबर है, जिससे भारत खबरदार हो गया है। बांग्लादेश के इरादों और वहां चीन पाकिस्तान की साजिशों पर भारतीय सेना की नजर है। बड़ी खबर बता दें, भारतीय सेना की पूर्वी कमान के मुख्य सैन्य अधिकारी लेफ्टिनेंट जनरल आर.सी. तिवारी ने दक्षिण त्रिपुरा जिले के बेलोनिया सीमा चौकी का दौरा करके भारत बांग्लादेश सीमा के हालात की समीक्षा की। उनके साथ कई वरिष्ठ सैन्य अधिकारी भी थे। भारतीय सेना की पूर्वी कमान के मुख्य सैन्य अधिकारी इस वक्त भारत बांग्लादेश सीमा पर जाने का समय बहुत अहम है। सेना सूत्रों का कहना है कि सीमा पर शांति और स्थिरता बनाए रखने के लिए सभी आवश्यक उपाय किए जा रहे हैं और सेना किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। भारत पर पहले 2 फ्रंट वॉर का खतरा था, लेकिन जिस तरह से बांग्लादेश में चीन और पाकिस्तान सक्रिय हो रहे हैं, उसे देखते हुए सेना के सामने अब 3 फ्रंट वॉर की चुनौती है, जिससे निपटने के लिए सेना कमर कसने में जुट गई है। बड़ी खबर यह है कि सेना की तरफ से रक्षा बजट में 20% के इजाफे की मांग की जाएगी। अगर यह मंजूर हुई तो बजट 8 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो सकता है। कुछ महीने पहले चीन के भविष्य के हथियारों पर दुनिया की पहली बार नजर गई, जिसमें से एक था वुल्फ रोबोट। चीन की इसी परेड में स्टेल्थ अटैक ड्रोन भी दिखाई दिया, जिसे चीन की सेना अपना गेम चेंजर हथियार मान रही है। खतरनाक होती दुनिया में अगर पड़ोसी इतनी तैयारी कर रहे हैं तो फिर खबरदार होना जरूरी है। चीन और पाकिस्तान से आने वाले खतरों को देखते हुए भारतीय सेना को और मजबूत बनाने की जरूरत है। ऑपरेशन सिंदूर ने दिखा दिया है कि भारत आतंकवादियों और पाकिस्तानी सेना के ठिकानों पर एक साथ सख्त और तेजी से कार्रवाई कर सकता है। हमारी सेना का नुकसान करने की थी तैयारी, हमने उनसे सीने पर चढ़ कर दिखा दिया कि हमारे वीरों की कैसी है तैयारी। वाह वाह। इस ऑपरेशन के बाद रक्षा मंत्रालय अगले वित्तीय वर्ष यानी 2026-27 के लिए रक्षा बजट में करीब 20% की बड़ी बढ़ोतरी मांगने की तैयारी कर रहा है। अगर ये मंजूर होती है तो बजट 8 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो सकता है। भारत की ओर नजर उठाने का एक ही अंजाम होगा, तबाही। हम घर में घुसकर मारेंगे। रक्षा बजट में इजाफा वक्त की मांग है, क्योंकि चीन भारत से कई गुना ज्यादा पैसा अपनी सेना को आधुनिक बनाने में लगा रहा है। उसी का नतीजा है कि उसके सैनिकों के साथ वुल्फ रोबोट ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। संदेश साफ है कि अगर अगली बार टकराव हुआ तो चीन की तकनीक से भी मुकाबला होगा। ऑपरेशन सिंदूर ने साबित कर दिया कि भारत अब स्ट्रेटेजिक रेस्ट्रेंट की पुरानी नीति से आगे बढ़ चुका है। अब आतंकवाद के खिलाफ सीधा और तेज जवाब दिया जाएगा। भारत माता की जय मैदान में भी गूंजती है और मिशन में भी। जब भारत के सैनिक मां भारती की जय बोलते हैं तो दुश्मन के कलेजे कांप जाते हैं। लेकिन इस ऑपरेशन में कई सबक भी मिले हैं, जैसे ड्रोन हमलों का खतरा कई गुना ज्यादा बढ़ गया है। एयर डिफेंस को मजबूत करने की जरूरत है। लंबी दूरी के हथियारों की कमी भी महसूस की गई। तीनों सेनाओं के तेजी से आधुनिकीकरण की जरूरत समझ में आई है। सरकार की तरफ से भी देश की सुरक्षा पुख्ता करने का मन साफ दिखाई देता है। मिशन सुदर्शन चक्र यानी देश के प्रमुख स्थानों की, देश के औद्योगिक और सार्वजनिक क्षेत्रों की सुरक्षा की ऐसी दीवार बनाना जिसे दुश्मन भेद न पाए, और अगर दुश्मन दुस्साहस दिखाए तो फिर हमारा सुदर्शन चक्र उसे तबाह कर दे। रक्षा बजट बढ़ने पर
जिन हथियारों पर सेना खर्च कर सकती है उनमें नए ड्रोन और एंटी ड्रोन सिस्टम, मल्टी लेयर एयर डिफेंस सिस्टम, लंबी दूरी की ब्रह्मोस मिसाइल्स, नए फाइटर जेट और हेलीकॉप्टर तोप शामिल हैं। इसके अलावा सड़कें, पुल भी तेजी से बनाए जाएंगे ताकि जरूरत पड़ने पर सेना तेजी से पहुंच सके। तीनों सेनाओं के जबरदस्त समन्वय ने ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान को इतनी जल्दी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। दुनिया की जनसंख्या में भारत का हिस्सा 17% है, जबकि वो रक्षा के लिए सिर्फ 3% ही अपने बजट का खर्च करता है। वहीं चीन इस मुकाबले में 12% अपने बजट का खर्च करता है। लेकिन अब ये तस्वीर बदलने जा रही है, क्योंकि सेना अगले 15 साल के लिए आधुनिकीकरण के प्लान पर काम कर रही है, जिसे टेक्नोलॉजी विजन एंड कैपेबिलिटी रोड मैप कहा जा रहा है, जो बताता है कि 2040 तक भारत की थल सेना, नौसेना और वायुसेना कैसे दिखेगी, किन हथियारों से लैस रहेगी। इसके मुताबिक भारतीय सेना 1800 नए टैंक खरीदेगी, जो उत्तरी और पश्चिमी सीमाओं पर तैनात मौजूदा T-72 टैंकों की जगह लेंगे। इसके अलावा 300 से 400 हल्के टैंक भी फौज में शामिल किए जाएंगे, जो अलग अलग इलाकों और दुश्मनी के हालात में काम आएंगे। इसके अलावा सेना 50,000 टैंक माउंटेड एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, 700 से ज्यादा रोबोटिक IED रोधी सिस्टम और 6 लाख तोप के गोले खरीदने का प्लान बना रही है। इसके अलावा ड्रोन और अनमैन्ड एरियल सिस्टम भी बड़ी तादाद में शामिल होंगे, जिससे जमीनी ऑपरेशन और भी तेज और सटीक बन सकेंगे। सेना चीन और पाकिस्तान को लेकर अपने मिशन को पूरा कर सकेगी। इस बार भारत देश पूरी तैयारी के साथ है और इस बार वो संयम नहीं रखेगा जो सिंदूर 1.0 में हमने संयम रखा। इस बार हम आगे की कार्रवाई करेंगे और कुछ ऐसी कार्रवाई करेंगे कि हो सकता है पाकिस्तान को सोचना पड़े कि उसके इतिहास में, भूगोल में रहना है कि नहीं रहना। इसी तरह भारतीय नौसेना आने वाले 15 सालों में एक और एयरक्राफ्ट कैरियर तैनात करेगी। 3 साल पहले INS विक्रांत के शामिल होने के बाद ये दूसरी बड़ी छलांग होगी। नौसेना 10 नेक्स्ट जनरेशन फ्रिगेट और 4 लैंडिंग डॉक्स खरीदेगी। वायुसेना की ताकत अगले 15 सालों में और भी विस्फोटक होने वाली है, जिससे जमीन से लेकर आसमान और समंदर तक से दुश्मनों को कड़ी टक्कर दी जा सकेगी। आज तक जब खबरदार करता है तो खबर का सीधा असर होता है। जैसे मध्य प्रदेश के सतना में सरकारी अस्पताल के ब्लड बैंक से एड्स वाला संक्रमित खून 4 बच्चों को चढ़ा देने की बड़ी लापरवाही आज तक ने दिखाई। खबरदार में खबर दिखाने के 24 घंटे के भीतर असर हुआ है। सरकार की नींद टूटी है, स्वास्थ्य विभाग जागा है। ब्लड बैंक प्रभारी को सरकार ने किया निलंबित कर दिया है। 2 लैब टेक्नीशियनों को भी हटाया गया है। हम आगे भी इस खबर पर खबरदार करते रहेंगे।